हेलो नमस्कार दोस्तों, ये पेशेंट हमारे पास डिस्क बल्ज की समस्या को लेकर आए हुए थे, जिसके कारण इनको चलने में, बैठने में, उठने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ थी। ना ये प्रॉपर खड़े हो पा रहे थे, ना ही चल पा रहे थे। इनकी कमर से लेके पैर तक इनको काफ़ी ज़्यादा दर्द था, सूनापन था और बॉडी भी टेढ़ी थी। हमने इनकी एमआरआई देखी तो इनकी एमआरआई की जो डिस्क है वो 7.5 mm थी, जिसके कारण डॉक्टर ने सर्जरी का बोला था। ये हमने इनका 3rd ट्रीटमेंट किया है और ये इनका 8th ट्रीटमेंट का है, जिसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा आराम से चल पा रहे हैं, खड़े हो पा रहे हैं और काफ़ी लंबे समय तक वॉक भी कर पा रहे हैं। पहले इनकी बॉडी भी टेढ़ी थी और अभी बिल्कुल स्ट्रेट हो चुके हैं। अगर आपको भी ऐसी कोई समस्या है, आपको भी डिस्क बल्ज है, डिस्क में प्रॉब्लम है, तो आप हमारे दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं।